क्या कर रहे हो भाई? ककड़ी के बेला को सुधार रहे हो? कौन की बकरी आई थी सपा खींचतान कर डाली। तुम्हारे घर तो बड़ी ककड़ी फली है वो। बाड़ी में तो सब गाय ढोर खा जावा है वो, तो गमला में लगाई हाँ अच्छी फरी नहीं। चलो अंदर बैठ बोन, ज्यादा देर नहीं बैठू वो, मोरे पत्ता चौड़न के है। बैठो ना वो, हमारे भी तो चौड़न के है चौड़ बोन। तुम तो बिहार में गए रहो ना, कबूर पत्ता ली चले गए होते। मोरी बहन बेटी को बिहाव रहे ते वहां गए रहूं ते तब शाम के मोरी सास को फोन आयो, काय पत्ता फड़ी चालू हो गई है, सब जने तो बड़े पत्ता तोड़ के ला रही ने काय। ते मैंने तो रात के लगुन वगुन लगायम भाई ना, मैंने कहा लड़का को चल बेटा फुन चले जाबोन सकारी पत्ता तोड़न ली जाबोन। ते तब है हमनी गयन भाई नारवांज के जंगल, ते अच्छे 2 बोरा पत्ता लायन अने एक बेदाड़ी में उरनी लगत सारे पत्ता रहे। ते मैंने कहा यहाँ के भी जरा से तोड़ ले हम। ते वहां गयम बाई, ते वहां जंगली सुअर रसी बड़ी बड़ी 4 ठन बैठिन रहे अना मुखो देखिन ना जब दौड़ीन बाई। ते मैं भी असी जे भगेम वो जहां के पत्ता वहां फेंके ना भक्ता भगेम। हम भी जान वाले रहन वो, पर कोई ने बताइन कहां है ते भालू रहा है करके, ते हमको डर लगो ते हमनी गयन। दिव्या की लगुन है ते डीजे बज रहे भाई, बड़ी जोर शोर की चाई हुए लगाए बारात। चलो भला जाके देख बोल, का 1 नंबर डेकोरेशन लगाइन है वो, बड़ा सुंदर दिख रही है। चलो ना स्टेज कन भी देख के आ बोल, का सुंदर डेकोरेशन है वो। पिंकी तुम तो बारात देखन गए रहो ना, जल्दी चा गए। बाराती नो तो नाच रही ना, अभी लगा टाइम लगे लगुन के बेरा जाबोन। मैं तो ना बाबू के मारे परेशान हो गया, ये खर्राटा के मारे मुझको नींद नहीं आ रही है। बबलू तो काली ऐसी आंखें को मिचिक कर रहे रे, तू तो सोए रहे ना अपने बाबू जगह। तो बेटा सोन दे तब ना, कितने खर्राटे ले रहा है, मुझको नींद नहीं लगी। जा तोरे दादा जगह जाके सो जा जो। छी बड़ी बास का गंदी गैस छोड़ रहे हैं दादा। अरे का करूं बेटा, बुढ़ापा को वास्ता है। शादी में मैंने मना करे रहूं ना, मनमानी गुलाब जामुन ना पूड़ी मत खाए करके, कसो खायो। दादी ने बोली का जा तोरे दादा जगह जाके सो जा करके, मुझको नहीं मालूम रहे का यहाँ पे यूक्रेन ना रूस को युद्ध होने वाला है करके। तू तो अपने दादा जगह सुन ले गए रे ना, काली आ गए रे। दादी तू झाड़न ले जाजो ना, तो मास्क लगा के जाजो, वो वहां पे यूक्रेन ना रूस को युद्ध छिड़े हुए है, बड़े धमाका। का भयो रे दादा ना बड़ी गंदी गैस छोड़ रही हो, सब शादी ब्याह को माल पचा रही हो। खान पान में भी तो परहेज नहीं करे ना, खाताच खावा है ना, डॉक्टर ने मना करो है का गैस की बीमारी है तो ज्यादा मसालेदार सब्जी उब्जी मत खाजो, तभी तो ब्याह में अच्छो खा रही हो गइन का सागन पत्ता चवड़ के तुम्हारे 200 पूड़ा भई ने भाई। तुम्हारे घर कौन आए थे, बड़े गाना गाते रहे वो, कौन सा गाना आए थे? नेहल की सहेली आए वो गाना गाते रहे थे, वाने कहीं में गाना में भाग ली हुए पुआरी गाना में, ते गा के बताती हूँ बड़ी मम्मी कहे थे। मैंने कहा बता कौन सा गाना है तो बता भला, बड़ा अच्छा सुनाई आता रहे। यो गाना सिर्फ मनोरंजन के लिए है, कृपया दिल पे न ले। इत्रो दुपारी मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, इत्रो दुपारी मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, पहलो अन्नर मोरो सुसुरो आयो, पहलो अन्नर मोरो सुसुरो आयो, यो न गुबड़िया संग मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, दूसरो अन्नर मोरो भासरो आयो, दूसरो अन्नर मोरो भासरो आयो, ये न घोगिया संग मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, इत्रो दुपारी मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, तीसरो अन्नर मोरो नंदोई आयो, तीसरो अन्नर मेरो नंदोई आयो, यो न लुलिया संग मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, इत्रो दुपारी मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, चौथी अन्नर मोरी नंद आई, चौथी अन्नर मोरी नंद आई, ये न चबरी संग मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो, इत्रो दुपारी मी नहीं जाऊं मायरे का बाड़ी माठे दो। बड़ो कॉमेडी गाना है वो। मोरे कलारी भाषा चैनल पे अगर नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करने, ना कमेंट करके बताने का वीडियो कसो लगोते, और ये को हर ग्रुप में जरूर डाल देने। काल मैं बाजार गई रहूं भाजी लेन साठी, ते भाई मनमानी पानी मारत रहे, ते मैं कहा भैया से पानी काय के लिए मार रहे हो, तो काय दीदी काय ये भाजी काय बेहोश हो गई है काय, तो इसको होश में लाने के लिए काय पानी मार रहा हूँ काय। अभी एक दुकान से भाजी लिया और तब वो के आगू दुकान में गए मैंने कहा वहां से है भेंडी ले हूँ, और तब घर आहूँ बाई वो भेंडी के दुकान में जो दुकानदार बैठो रहे, ते बाई जब बीड़ी पीत रहे वो ऐसा धुंगा धाड़ कर दियो, नमक मनमानी ऐसी नहीं खांसी आन लगी। तब तूने कहीं नहीं कही वो दुकानदार को,
मैंने तब वो दुकान वाले को समझाया, मैंने कहा भाऊ दारू पीने वाला तो अपने शरीर को खराब कराया, पर बीड़ी पीने वालों ने पूरा वातावरण को खराब कराया ना, आजू बाजू वाले को भी हते बीमारी होने के चांस रहा है कि मैं कई जन को दम हो जावा है, खांसी हुआ है, टीबी हुआ है या धुआं से। हाँ वो कई जन देखो ते मनमानी ऐसी बीड़ी ना सिगरेट पीवा है भाई, ना जीते ना उते से धुआं धाड़ कर देवा है। हमको बीड़ी सिगरेट से देश को बचाना है। ये धूम्रपान की आदत आसानी से कहाँ छूट पाती है। पहले सिगरेट हम फूकते हैं, फिर सिगरेट हमें फूक जाती है। भैया सब्सक्राइब की लाल बटन को जरूर दबा दो।